नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल ट्रैक्टर नगर पे। दोस्तों कल जैसा कि आपने देखा था एक शॉर्ट वीडियो, हमने बताया था कि इसमें ट्रैक्टर नॉट स्टार्टिंग मतलब ट्रैक्टर स्टार्ट होने में प्रॉब्लम कर रहा है, आवाज़ आ रही है सेल्फ से, जो कि दांतें यहाँ पे घिस चुके हैं इसके। तो इसका आज फुल वीडियो हम दिखाने जा रहे हैं आपको कि कैसे इसके फ्लाई व्हील के रिंग को चेंज किया जाता है। तो पूरे वीडियो में बने रहिए, ध्यान से देखिए कैसे इसको हम चेंज करते हैं। और ये फ्लाई व्हील का जो रिंग है पूरी तरीके से दांतें इसके नहीं घिसे हैं, आधा अधूरा घिसा हुआ है, इसलिए स्लिप कर जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये फ्लाई व्हील से फ्लाई रिंग को रिमूव किया जा रहा है, मतलब कि यहाँ से हथौड़ी और छेनी के माध्यम से इसको निकालेंगे अभी। तो यहाँ पे फ्लाई व्हील से फ्लाई व्हील रिंग जो है वो निकल चुका है पूरी तरीके से, और आप इसे देखेंगे कि इसके जो टीथ हैं, दांतें हैं, वो घिस गए हैं। इस वजह से स्लिपेज कर रहा था, स्लिपेज की वजह से खर्र खर्र की आवाज़ जो है ट्रैक्टर से आ रही थी और ट्रैक्टर स्टार्ट होने में प्रॉब्लम कर रहा था। अब हम यहाँ क्या करेंगे कि इस फ्लाई व्हील को हटा देंगे और नई फ्लाई व्हील रिंग को इस फ्लाई व्हील पे चढ़ा देंगे। अभी पहले साफ सफाई इसकी कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो साफ़ सफाई करने के बाद आप देख सकते हैं ये यहाँ पे नई रिंग आ चुकी है फ्लाई व्हील की, और यहाँ पे इसको हम चढ़ाएंगे। चढ़ाने का तरीका आपको बता देंगे कि इस नई फ्लाई व्हील रिंग को सबसे पहले हम गर्म करेंगे आग में। इससे गर्म करने से क्या होगा, इसका डायमीटर जो है बड़ा हो जाएगा और ये आराम से यहाँ से आ जाएगा, इस पर समा जाएगा, और जब इस पर चढ़ जाएगा, जब ठंडा होने के बाद ये फिर अपनी जगह पे बैठ जाएगा, जहाँ से फिर निकलेगा नहीं। तो चलिए हम इसको जुगाड़ करते हैं इसका गर्म करने का, और जब ये हीट हो जाएगा पूरी तरीके से तो इसको ले जाके वहाँ पे फ्लाई व्हील पे चढ़ा देंगे। तो अभी हमारा फ्लाई व्हील रिंग जो है पूरी तरीके से गर्म हो चुका है आग में, और इसका डायमीटर भी बड़ा हो चुका है। अब यहाँ पे लाएंगे हम सीधा इसको और फ्लाई व्हील पे सीधा इसको चढ़ा देंगे। यहाँ पे डायमीटर बड़ा होने के कारण ये बहुत ही आसानी के साथ फ्लाई व्हील पे आ जाएगा, और फ्लाई व्हील पे इसे सरका के हम देखेंगे ये पूरी तरीके से नाचना चाहिए, पूरी तरीके से यानी कि घूमना चाहिए फ्लाई व्हील पे, तभी ये काम कर पाएगा शरीर। जब पूरी तरीके से घूमने लगे तब इसको ठंडा होने के लिए रख दें, ताकि ये इस पर ठंडा हो जाए। तो एक बार ये सही नहीं चल रहा था, इसको दोबारा से हम लगाएंगे और फिर से चलाएंगे। तो ये यहाँ पे सारा काम हो चुका है कंप्लीट। फ्लाई व्हील पे फ्लाई व्हील रिंग भी चढ़ चुकी है, और अब यहाँ पे फ्लाई व्हील को पूरा माउंट करेंगे पायलट बियरिंग पे। ये पायलट बियरिंग यहाँ पे है, और यहाँ पे इसको सेट करेंगे। उसके बाद में सारे नट बोल्ट्स को टाइट कर देंगे। इसके बाद फ्लाई व्हील के बाल लगाने के बाद हम जो भी क्लच है, क्लच असेंबली, उसको लगाएंगे और गाड़ी को पूरी तरीके से कर देंगे बंद। जो भी खुली हुई है गाड़ी, इसको पूरा तरीके से दोनों भाग को ज्वाइंट कर देंगे। तो इस तरीके से हमने फ्लाई व्हील को रिमूव किया और उसके बाद फिर से चढ़ाया। वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और भी किसी टाइप पे वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट करके बताइए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।